हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं कि टाइपिंग इफ़ेक्ट। तो गाइस, पहले मैं ऐड करूँगा कि मैंने एक एक्सपोर्ट किया था जो स्क्रीन रिकॉर्डर को। उस पर मैंने लिखा था कि सब्सक्राइब टू BLT आइकॉनिक। लोग इसको थोड़ा ट्रिम कर देते हैं। अभी मैं आपको प्ले करके दिखाऊँगा। तो गाइस, इधर पे हमारा ये टेक्स्ट इफ़ेक्ट रेडी हो चुका है। अभी मैं इसको ट्रिम करके इसको एक्सपोर्ट कर देता हूँ। तो गाइस, इधर पे हमारा एक्सपोर्ट रेडी हो चुका है। अभी हम लोग चलेंगे एडिट पे। अभी मैं इधर अपना एक बैकग्राउंड चूज़ करूँगा, एक ब्लैक कलर का। इसका लेंथ थोड़ा बढ़ा देता हूँ मैं। अभी हम लोग चलेंगे लेयर पे। लेयर पे जाने के बाद मीडिया पे जाएंगे। वो जो हम लोग अभी एक्सपोर्ट किए थे उसको इधर हम लोग ऐड करेंगे। इसको थोड़ा मिनिमाइज करके कर देंगे। इसको अभी हम लोग क्रॉप करेंगे। तो गाइज़, इधर मैंने इसको क्रॉप कर दिया है। अभी मैं इसको सही जगह सेट कर देता हूँ। अभी मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा कि ये कैसे बना है। तो गाइज़, इधर पे हमारा ये जो टेक्स्ट एनिमेशन है ये रेडी हो चुका है। अभी हम लोग इसको ऐड करेंगे ऑडियो, जो मैंने क्रोम ब्राउज़र से इस टाइपराइटर को डाउनलोड करके रखा है। आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, उधर से जाके आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। अभी हम लोग इसका वॉल्यूम थोड़ा स्लो करेंगे। इसको हम लोग कर देते हैं 21 पे। अभी मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। सो गाइस, इधर पे हम लोग बीच में थोड़ा सा स्पेस दिया था। इसको हम लोग ट्रिम करके उस कीबोर्ड को सही तरह से मैच करेंगे। तो गाइस, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।